हेलो दोस्तों, आप भी एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हो और दोस्तों क्या आपके एंड्रॉयड फ़ोन के स्पीकर से दोस्तों प्रॉपर आवाज़ नहीं आता है? आप दोस्तों अपने एंड्रॉयड फ़ोन के स्पीकर से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हो। दोस्तों आपने नया जब एंड्रॉयड फ़ोन लिया था तो आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ बहुत लाउडली आता था। लेकिन दोस्तों जैसे-जैसे आपका फ़ोन पुराना होते गया, वैसे-वैसे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है दोस्तों, आवाज़ जो है, साउंड जो है वो बहुत कम हो गया। तो आज मैं दोस्तों इस वीडियो में आपको सिर्फ 2 सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आप यही दोनों सेटिंग्स अपने एंड्रॉयड फ़ोन में अप्लाई कर लोगे, तो दोस्तों आपके एंड्रॉयड फ़ोन का जो स्पीकर है, वो पहले की तरह दोस्तों काम करना स्टार्ट कर देगा। आपको दोस्तों कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ दोस्तों आपको मेरा ये 2 सेटिंग अप्लाई करना अपने एंड्रॉयड फ़ोन में, फिर दोस्तों आपके एंड्रॉयड फ़ोन का स्पीकर देखोगे आप कि पहले से बहुत ज़्यादा लाउड हो जाएगा। तो वीडियो को दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो नॉलेज गुरुजी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो सेटिंग अप्लाई आपको करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा सिस्टम सेटिंग्स का, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा एक्सेसिबिलिटी का, इस पर दोस्तों आपको चले जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों आपको कुल मिला के दोस्तों एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे चले जाना है। अगर एक्सेसिबिलिटी आपको नहीं मिल रहा है तो दोस्तों सेटिंग्स में ऊपर सर्च करने का ऑप्शन रहता है, वहीं पे आप सर्च कर सकते हो एक्सेसिबिलिटी, फिर आपका एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक हियरिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको हियरिंग पे दोस्तों क्लिक करना है और नीचे ही दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। आपके पास कोई भी कंपनी का फ़ोन हो दोस्तों, ये सेटिंग्स ज़रूर होता है एंड्रॉयड फ़ोन में। यहीं पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग, यहाँ पे ये वाला सेटिंग जो है दोस्तों बीच में होता है। अगर दोस्तों आप इसको इस साइड में या फिर लेफ्ट में या फिर राइट वगैरह में अगर दोस्तों कर दोगे तो दोस्तों जो स्पीकर का बैलेंसिंग है वो दोस्तों बिगड़ जाता है। इसकी वजह से आपके फ़ोन में कम साउंड आता है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, बीच में ही लाकर छोड़ देना है। ना दोस्तों लेफ्ट में करना है, ना ही राइट में करना है, आपको सिर्फ बीच में इसको छोड़ देना है। ये था दोस्तों पहला नंबर का सेटिंग। आपको पहला नंबर का सेटिंग यहीं अप्लाई करना है। दूसरा नंबर सेटिंग अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के गूगल क्रोम में चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च का आइकन दिखेगा, आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप करना है फिक्स लिखोगे, आपको पहले ही नंबर पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा फिक्स माई स्पीकर, इस पे दोस्तों आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो पहला नंबर का जो आपको वेबसाइट दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। आपको दोस्तों कोई एप्लीकेशन में डाउनलोड करने को नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग को अप्लाई करना और आपका जो भी स्पीकर का प्रॉब्लम होगा पूरी तरह से दोस्तों फिक्स आउट हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ बटन का, आपको इस बटन पे दोस्तों क्लिक करना है। पहले मैं अपना वॉल्यूम कम कर देता हूँ क्योंकि दोस्तों कॉपीराइट का इशू आ जाता है वीडियो पे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, अपने फ़ोन का जो वॉल्यूम है उसको फुल कर देना है। मैं दोस्तों बंद किया हूँ क्योंकि कॉपीराइट का इशू आएगा। आपको दोस्तों बंद नहीं करना है, वॉल्यूम जो है पूरा दोस्तों फुल कर देना है। फुल करने के बाद आपको इस बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके स्पीकर से बहुत ही तगड़ा आवाज़ आएगा, बहुत ही दोस्तों लाउडली आवाज़ आएगा। तो आपको दोस्तों छोड़ देना है, आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पे करने के बाद दोस्तों स्पीकर में जो भी पानी, कचरा, डस्ट जो भी दोस्तों घुसा होगा सब का सब दोस्तों बाहर निकल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों क्लिक करने के बाद आपका स्पीकर जो है दोस्तों पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो आपको दोस्तों इस सेटिंग को वॉल्यूम फुल करके 4 से 5 बार अप्लाई करना है इसी सेटिंग को दोस्तों। अगर दोस्तों आप ये 4 से 5 बार सेटिंग को अप्लाई कर लोगे तो आपका स्पीकर जो है दोस्तों पूरी तरीके से लाउड हो जाएगा पहले से। तो यही दोस्तों सेटिंग को आपको बस अप्लाई करना है। दोस्तों याद रहे वॉल्यूम जो है फुल करके ही आपको इस सेटिंग्स को अप्लाई करना है, वॉल्यूम बंद करके मत करिएगा, नहीं तो दोस्तों आपका स्पीकर काम नहीं करेगा सही। दोस्तों आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को सही करना है, ठीक करना है, फिर दोस्तों आपका स्पीकर जो है वो लाउड हो जाएगा, पहले की तरह दोस्तों काम करने लगेगा। यही सेटिंग दोस्तों आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन में अप्लाई करना है। तो आई होप दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड दोस्तों चैनल नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।